अरे रे, लगता है आंटी का कुछ सामान गिर गया। अरे आंटी रुक जाओ, आपका सामान यहाँ पर गिर गया। अरे थैंक यू बेटा, रुक जाओ भी मैं आ रही हूँ। भैया आपने सामान के बारे में बता क्यों दिया? ये सामान मुझे दो, ये मुझे मिला है। बेटा मैं आ गई, ये सामान मेरा है, मुझे दे दो। नहीं आंटी ये हमें मिला है, इसे हम लेंगे। मैं इसे नहीं दूंगी। अच्छा तो ठीक है, तुम ही रखो इसे। थैंक यू आंटी। ये चिंकी, तुझे आंटी के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। अरे भैया आप समझते क्यों नहीं? हम लोग अच्छा काम करते हैं फिर भी ये लोग लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हैं। अरे दोस्तों, अब तो लाइक सब्सक्राइब कर दो।